चलो खैर है या तो ना बदन दे पे फिर तुसी आखो जी बात हाजी अरशद साहब क्या प्रोग्राम है? ए प्रोग्राम है भाई कमरान साहब नाल जा रहे हैं आज असि अल्लाह पाक की बुनियाद बनांगे वापस आ जाना अच्छा खैर नाल ए राणा असगर साहब ने जी, नदीम अंसारी, वकास साहब, दानी, दोबारा फिर एहतशाम, इधर हमेशा डुबना तराकू ही है जेड़ा तराकू या पानी में नेड़ा नहीं जाना अला इस तरह ना लाओ ना कपड़े लाग नाल एक पता तू तार देख बस मैं तर यार ਇਹ ਕੰਮ ਹੀ ਬੜਾ ਤੰਗ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਹਾਜੀ ਅਰਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਇਹ ਬੰਦਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ। हाजी साहब तू को लोटी ताड़ा कमरान भाई जी कमरान